अगर आपका माल ऐसा है जो दिल से उतर गया है, कपड़े बोसीदा हो गए हैं, दे दिए गरीब को, जूते टूट गए दे दिए किसी को, ये नहीं, ये नेकी नहीं है। नेकी क्या है? मिम्मा तुहिब्बून, जो तुम्हें पसंद हो। लन तनालुल बिर्र, हरगिज नहीं पहुंच सकते नेकी के मकाम को, हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, जब तक कि तुम खर्च न करो उसमें से जो तुम्हें पसंद हो। अपने महबूब माल को जब तक खर्च नहीं करोगे अल्लाह की रजामंदी के लिए, अल्लाह की रजाजुई के लिए, उस वक्त तक नेकी का मकाम हासिल नहीं कर सकते।